सो गाइस मेरे पास है ये थार रॉक्स पेट्रोल, देख सकते हैं एम स्टैलियन की बैजिंग है यहाँ पे। सो आज इसके इंजन की साउंड टेस्ट करते हैं, देखते हैं कितना साउंड प्रोड्यूस करता है इंजन इसका। ये क्या प्यारे लगते हैं इसके टायर रात में। तो आइए सुनते हैं इंजन की आवाज़। भाई क्या इतना शांत इंजन है भाई, इतना शांत इंजन, रिफाइनमेंट लेवल।